एक बार एक छोटे से गांव में एक बोलने वाला तोता और एक ना बोलने वाला तोता रहते थे। बोलने वाला तोता हर दिन अपने मालिक से बात करता, लेकिन ना बोलने वाला तोता बस चुपचाप रहते थे। एक दिन दोनों तोता घास के खेत में छुप कर बैठे थे। तभी एक शिकारी आ गया। बोलने वाला तोता हर चीज के बारे में बोल रहा था, लेकिन ना बोलने वाला तोता चुप था। शिकारी को लगा कि बोलने वाला तोता खतरा है और उसे उसने पकड़ लिया। ना बोलने वाला तोता बच गया। मोरल: कभी कभी चुप रहना भी समझदारी होता है।